तो गाइस शुरुआत हो गई है एक और अनबॉक्सिंग वीडियो। X7 Go हमने ब्लूटूथ स्पीकर मंगाए हैं ट्रिबिट की तरफ से। अमेज़ॉन से मैंने ऑर्डर किए थे। बॉक्स ओपन करते ही हमें ट्रिबिट के ब्लूटूथ स्पीकर मिल जाते हैं, ट्रिबिट की ब्रांडिंग मिल जाती है। ग्रिल पे ऊपर बटन मिल जाते हैं, पावर बटन, ब्लूटूथ बटन, वॉल्यूम बटन। पीछे X7 Go की ब्रांडिंग मिल जाती है। साइड में ऑक्स और चार्जिंग पोर्ट की ऑप्शन मिल जाता है। टाइप सी चार्जिंग के का ऑप्शन है हमारे पास। बहुत अच्छी क्वालिटी के ब्लूटूथ स्पीकर हैं। बिल्ड क्वालिटी बहुत ऑसम लेवल की है। बॉक्स के अंदर में चार्जिंग केबल मिल जाती है जो कि टाइप A टू टाइप C चार्जिंग केबल है और एवरेज लेवल की बिल्ड क्वालिटी है चार्जिंग केबल की। साउंड प्ले करके दिखाता हूँ आप। It was rough, but lately